दोस्तों आज फिर हमेशा की तरह ब्रेक डाउन है, गाड़ी पर आ चुका हूँ। अब ये गाड़ी को प्ले करेंगे। गाड़ी पूरी हिल से गई है और इसको स्कैन करते हैं फॉल्ट कोड इसमें क्या है। इसमें डीटीसी जो करंट में आ रही है पीएसपी ओपन लोड एरर का है। ये प्री सप्लाई पंप जो टंकी में फ्यूल पंप होता है उसकी सप्लाई कहीं से ब्रेक हुई है। दोबारा इरेज करेंगे फिर से। ये कोड कंटिन्यू चल रहा है और इसको ठीक है एक बार गूगल कर लेते हैं और गाड़ी को फिजिकल तरीके से चेक करते हैं। देखते हैं पेट्रोल इसका डीजल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ये जो डीजल की फ्यूल पाइप मेन पाइप आती है फिल्टर में, एक बार भी सेल्फ लगाइए, इसको चेक करेंगे।